الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بے حد و حساب درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کی بے مثال بابرکت عظیم اور پاک ہستی پر اور آپ کی آل پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں نے آپ کے کچھ سوالوں کے جواب دینے تھے جو اس سے تھے, ریلیٹڈ کمپٹیشن سے ریلیٹڈ تھے. تو جناب سوال نمبر ایک شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میری ہمیشہ آپ سب سے یہی گزارش رہی ہے کہ خدا را ویڈیو دیکھ لیا کریں, وہی جواب اس ویڈیو میں موجود ہوتے ہیں جو آپ مجھے واٹس ایپ پہ, فیس بک پہ, پیجز پہ اور انسٹاگرام پہ اور یوٹیوب پہ, ایون اسی ویڈیو پہ 10-12 منٹ کی میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں اور شروع میں میں ساری تفصیل دیتا ہوں اور باوجود اس کے مجھ سے سوال ہو رہے ہوتے ہیں. تو کچھ تھوڑا سا آپ کا تعاون درکار ہے, ایسا نہ کریں. میں اپنا بہترین پرفارمنس آپ کے ساتھ شیئر کروں, آپ بھی مجھے اس کا پورا پورا جو ہے نا وہ رسپانس دیا کریں, کوشش کیا کریں کہ ایسے جو بے معنی سوالات ہیں ان کا آپ کی ویڈیو میں جواب ہوتا ہے, اس ویڈیو میں جو میری اپلوڈ کی ہوئی ہوتی ہے, مگر آپ پھر مجھ سے پوچھ رہے ہوتے ہیں, میرا وقت بھی ضائع ہوتا ہے, آپ کا وقت بھی ضائع ہوتا ہے اور مجھے ذہنی کوفت ہوتی ہے. مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ سب میرے ساتھ کتنے لائل ہیں کہ ویڈیو دیکھنا آپ گوارا نہیں کرتے اور مجھ سے آپ پوچھ رہے ہوتے ہیں سوال. مجھے دکھ ہوتا ہے کہ میں جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں نا اپنے چینل پہ, ذرا وزٹ کر لیں آپ کہ کسی اور چینل پہ آپ کو یہ سب کچھ ملے گا نہیں نا. اگر نہیں ملے گا تو پھر تھوڑا سا آپ کو میرے کام کی یا میرے اس کی بھی قدر کرنی چاہیے کہ آپ سب کے لیے میں یہ کر رہا ہوں. تو آپ کو پتہ ہے بی بی میں اسی میں بیٹھ نہیں سکتا کیونکہ میں پیشنٹ ہوں اور پنکھا کولر ہر چیز بند کر کے ابھی بھی تقریباً 3 بجے کا ٹائم ہے, 3:25 ہوئے اور میں ویڈیو بنا رہا ہوں. پن ڈراپ سائلنس اس لیے ہے کہ کولر چلاؤ گا تو اس کی آواز ہوگی, پنکھا چلاؤ گا تو اس کی آواز ہوگی. ٹھیک ہے, مجھے اپنا فائدہ ملتا ہے بھائی, میرے سے زیادہ انڈیویجول لوگوں کا, میں ایک ہوں فائدہ لینے والا, آپ میرے پیچھے لاکھوں ہیں. تو ایسے نہ کیا کریں, میں ہائپر ٹینشن کا پیشنٹ ہوں, جلدی غصہ کرتا ہوں. لیکن ایک بات آپ سے عرض کر دوں کہ جو مخلص ہوتا ہے وہ تھوڑا غصیلہ ہو سکتا ہے, مگر اپنا خیال رکھیے. خیر, سوال نمبر ایک یہ تھا آپ سب کا کہ جی سب مشن کی لاسٹ ڈیٹ کیا ہے. بتائی تھی 7 اگست ہے, ویڈیو میں دیکھ لیجئے گا کہ 7 اگست ہی لاسٹ ڈیٹ ہے. پھر جناب دوسرا سوال یہ تھا کہ کام کہاں سینڈ کرنا ہے, وہ بھی بتایا تھا میں نے کہ جناب آپ نے کام مجھے ای میل کرنا ہے. اور جی وہ ای میل کرنا ہے, کئی اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جی آپ کا ای میل ایڈریس کا ہے, وہ بھی میں نے اسی وقت بتایا تھا کہ میرے ڈسکرپشن میں, ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ای میل ایڈریس ہے, وہ آپ دیکھ لیں. اب آپ دیکھیے یہ سب باتیں اپنی جگہ پہ درست ہیں. اگلا سوال لینے سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ ویڈیو میں موجود سوالات تھے جو میں آپ کا, جن کا میں جواب دے رہا ہوں, جس میں وقت ضائع ہوتا ہے آپ کا ہی ہوتا ہے, مجھے تو فرق نہیں پڑتا, میں تو اسی کام کے لیے ہوں, آپ کی خدمت کے لیے. نیکسٹ کوشچن یہ تھا کہ سر کیا ہم کاپی کر سکتے ہیں آپ کے کام کی. تو میرا جواب یہ تھا پہلے ہی اس سے, وہ بھی اسی ویڈیو میں تھا کہ کاپی ورک ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, ریفرنس آپ لے لیں جہاں سے مرضی, لیکن کاپی ورک نہ کریں, کاپی ورک تو دیکھا بھی نہیں جائے گا. پھر ایک
फिर मेरे बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मुझे व्हाट्सएप कर रहे हैं, जो मुझे इनबॉक्स कर रहे हैं अपना काम, जो मुझे इंस्टाग्राम पे अपना काम भेज रहे हैं, जबकि मैंने किसी काम को नहीं देखना जो मुझे ईमेल के बगैर मिलेगा। वो कोई कंपटीशन में शामिल नहीं होगा। जो ईमेल करेगा वो ही शामिल होगा, चाहे जिसका जितना मर्जी अच्छा काम हो। क्योंकि मैं पहले दो व्हाट्सएप हैंडल कर रहा होता हूँ, फिर लोगों के क्वेश्चन आंसर होते हैं, फिर मेरे ग्रुप्स बेशुमार हैं क्लासेस के, मैं किस किस को देखूँ? फिर आपके रह जाएंगे, जिसके रह जाएंगे वो फिर आपका काम है। आपको जब मैंने कहा ईमेल के लिए मेरे प्रोड्यूसर जो है वो वॉच करते हैं सारे मामलात, वो ईमेल देखेंगे, वो मुझे बता देंगे और वो फिर हम आपकी जो काम है उसे फॉरवर्ड कर देंगे नेक्स्ट उसके लिए पर उसके लेवल के लिए कि वहाँ पे क्या है सिलेक्शन का जो भी आ रहा है उसमें। आप मुझे खुदारा काम के हवाले से, कंपटीशन के हवाले से ना व्हाट्सएप पे पूछे, ना मैसेंजर पे पूछे, ना फेसबुक पे पूछे, ना यूट्यूब पे पूछे और इंस्टा पे भी नहीं। आपको तमाम सवालों के जवाब मेरी वीडियो से मिलेंगे इंशाल्लाह, और आपको तमाम जितने पार्टिसिपेंट होंगे, मैं इसका इसका दायरा बढ़ा भी सकता हूँ, टाइम बढ़ा देता हूँ मैं आप सबके लिए, चले आप आसानी से बना लें, हम इसका टाइम और बढ़ा देते हैं ताकि किसी बच्चे की मेहनत जो है वो ये ना कहे कि मेरे पास टाइम कम था। 7 अगस्त का हमारा टाइम था। थोड़ी साहब अब इसे 1 सितंबर तक ले जाए, जैसे सर आपको मुनासिब है। हम इसे 1 सितंबर तक ले जाते हैं क्योंकि हमारे बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं, हमारे बहुत से फॉलोवर्स ऐसे हैं जो कहते हैं कि वो जो यूएसए से और यूके से कनाडा से पाकिस्तान आ गए अपने पेरेंट्स के पास, तो उनके लिए भी ये क्योंकि एक अपॉर्चुनिटी है कि वो भी अपना काम जो है वो सबमिट करें, सब स्टूडेंट। तो स्टूडेंट आप सब ही स्टूडेंट है ना, तो इसलिए हमने टाइम 1 सितंबर 20 सैटरडे को, जी 4 सितंबर फोर्थ सितंबर वो बैठे हुए हमारे कैलकुलेटर, तो वो 4 सितंबर सैटरडे तक आप मुझे ईमेल कर सकते हैं अपना काम। 4 सितंबर 2021 2021 4 सितंबर, ठीक है? अब आपने ये करना है, ईमेल करनी है। देखिए कई मेरे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जिनके पास ना ये सहूलत नहीं है ईमेल की, पाकिस्तानी बच्चों के लिए ना, वो किसी भी तरीके से मोबाइल से तस्वीर खींचे, डिपेंड करता है आपका काम डिपेंड करता है, ये ज़रूरी नहीं है आप DSLR अगर आप किसी के पास नहीं है तो वो मुझे फ़ोटो ना भेजे। फ्री फॉर ऑल, हर तरह की आज़ादी आप सबके लिए, कुछ लिमिट नहीं, हदूद नहीं। हदूद ये है कि मुझे व्हाट्सएप नहीं, बस और कुछ नहीं, ठीक है? अब आप नेक्स्ट हम जो क्या करेंगे, आपसे जजेस की मुलाकात करवाएंगे और आपके जो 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 आप कंपटीशन के लिए काम मुझे फ़ोटो भेजेंगे उसको हम देखेंगे कि उन्होंने कैसे सिलेक्ट करना, जजेस से आपकी बात भी करवाएंगे, जजेस को चाय पानी पिलाएंगे, आप देखेंगे क्योंकि आप अपने घर में बैठ के पिएंगे, ठीक है? हमारे साथ पी रहे तो आ जाए, ठीक है? अब मैं चाय पी रहा हूँ, अब देखें दोपहर 3:20-25-30 में ये मेरा नाश्ता हो सकता है। हाँ मैं ज़रा लेट उठता हूँ, लेकिन वैसे मैंने पहले नाश्ता किया हुआ है, हल्की सी रिफ्रेशमेंट कर रही। तो मैं आप सब से ये गुजारिश करूँगा कि पीछे हमारा जो नीचे वाला पोर्शन है उसमें भी इस वक्त जो है किचन के मामला देखे जा रहे हैं, किसको रोकेंगे यार, अब ये सारे मामला कैसे ही चलते हैं। मगर आप ये ज़रूर कीजिए इसमें कि आप मुझे ना ईमेल किया करें अपना काम, ठीक है? इंशाल्लाह इंशाल्लाह बारी ताला नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पर सब कोई सवाल रहा तो नहीं गया? नहीं सर मेरा तो नहीं रह गया। नहीं देखे स्टूडेंट्स का कोई सवाल यूट्यूब पे? एक सवाल था बच्चे का कि सर हम आपको अपना काम जो है अपनी पेंटिंग्स भेज दे, फिजिकली दे जाए,
ना मुझे आपकी पेंटिंग्स की ज़रूरत है, ना मुझे आपके फिजिकल आने की ज़रूरत है। जहाँ भी है, जहाँ भी रहे खुश रहे। एक तस्वीर भेजो यार, की पे कर दियो, ला रहे हो किड़े चक्कर च पै गए हो, किड़े पासे तुर पे हो। सिर्फ एक तस्वीर भेजे और ज़िंदगी को खूबसूरती से इंजॉय करें। और एक बात मैं और बता दूँ, जो मेरे फर्स्ट सेकंड थर्ड होंगे उनके लिए एक और पैकेज मैं लाया हूँ आज, सबसे बेहतरीन। मैं अब आपको वो मेरे 3 महीने का कोर्स फ्री होगा उन तीनों के लिए, कैलीग्राफी एंड पेंटिंग 3 महीने के लिए वो मेरे ग्रुप के स्पेशल स्टूडेंट्स में शामिल होंगे। यानी फर्स्ट को भी 3 महीने कैलीग्राफी एंड पेंटिंग सिखाऊंगा ऑनलाइन, सेकंड को भी और थर्ड को भी। अलावा कैश प्राइज के, कैश प्राइज कितना होगा बताया था, बता दिया 20,000, और उसके साथ कुछ थोड़ा सा मटेरियल भी होगा। ठीक है, अच्छा पैकेज होगा। पाकिस्तान में रह के लाइक एक यूट्यूब चैनल पे जब ऐसी कंपटीशन हो, इट्स आई थिंक गुड इनिशिएटिव और अच्छी रकम होगी इंशाल्लाह। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको अगर बाई कैश इसकी इतनी वैल्यू नहीं, 20-30 हो जाएगा, चाहे 10-15 हज़ार में आपको मटीरियल दे दूँगा, 30 हो जाएगा। मगर असल वैल्यू पता है क्या है, मैं जो आपको क्लासेस दे दूँगा ना, कमाल हो ये, आपने देखा नहीं। और बल्कि खुशखबरी और सुनाता हूँ, हमारे पास जो काम अभी तक मौसूल हुआ है ऑनलाइन कंपटीशन के लिए, उनमें बच्चों ने बहुत अच्छा काम किया है। एक एक बच्चा अपनी बेस्ट एफर्ट करे, अपनी बेहतरीन करे, जितना अल्लाह का कलाम है, आपकी मदद अल्लाह की तरफ से होगी, ठीक है, जितना बेहतरीन कर सकते हैं रंगों के साथ खेले। ये कंपटीशन मैं पता क्यों करवा रहा हूँ, मुझे क्या ज़रूरत है कंपटीशन, मुझे तो ज़रूरत नहीं, मैं 1-2 लाख रुपया लगाऊंगा। लेकिन पता है किसी, आप सबका इंटरेस्ट डेवलप कर देगा, आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा, आप दोबारा अब कुछ दिन के बाद अक्टूबर के एंड पे अपने किड्स के लिए, अपने छोटे बच्चों के लिए भी जो है ना बिलो 12, उन लोगों के लिए, उन बच्चों के लिए भी हम कंपटीशन करवाएंगे इंशाल्लाह। तब तक मेरी चाह ठंडी होगी, फिर मिलते हैं फिर अगली वीडियो में जजिस के साथ। और आप अपना ख्याल रखें, मेरे लिए दुआ किया करें, मेरी दुआ में आप हमेशा रहते हो। अल्लाह ताला आप सबका हबीब नासिर हो और आप सबको और हमें आसानियाँ अता फरमाए, और आसानियाँ हल्के खुदा में तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।